الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى هو الأول والآخر والظاهر والباطن وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تمام تعريفين هر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ عز و جل کے لیے ہے جو خالق ہے مالک ہے رازق ہے زندہ ہے جس کو موت نہیں آتی ہے غنی اور بے نیاز ہے کسی کا محتاج نہیں سب اس کے محتاج ہیں اچھے اچھے اس کے نام پیاری پیاری اس کی صفات ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اس کے بعد صلاۃ والسلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے اپنی امت کو اللہ کی پہچان کرائی اللہ کا حق بتایا اور اللہ تک پہنچنے کا راستہ ان کو دکھایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اس حمد و صلات کے بعد جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ بہت ہی اہم ترین درس چل رہا ہے عقید طحاویہ کا درس اس سلسلے میں یہ دوسرا انشاءاللہ درس ہوگا عقید طحاویہ جس میں اہل سنت جماعت کے عقیدے کو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے نکات میں پوائنٹس میں بیان کیا ہے جو کہ بڑے ہی اہم ہیں بہت ہی ضرورت کے حامل اور بہت ہی مفید سب کی ضرورت ہے ان میں سے پانچ پوائنٹس کو پانچ نکات کو ہم نے پڑھ لیا تھا ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے اس کے جیسی کوئی چیز نہیں ہے اور کوئی چیز اس کو عاجز کرنے والی نہیں ہے اور اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے شروع سے ہے بغیر ابتدا کے یعنی شروع سے ہے اس سے پہلے وہ پہلے شروع سے ہے اس سے پہلے کوئی نہیں ہمیشہ رہے گا اس کے بعد کوئی نہیں سلسلہ آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ سکس پوائنٹ سے آج کا درس ہوگا انشاءاللہ اور آگے کے پوائنٹس پڑھنے کے لیے میں طالب علم حذیفہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ عبارت پڑھے آپ اپنی کتابوں میں دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم قال امام الطحاوی رحمہ اللہ لا یفنا ولا یبید ولا یکون الا ما یرید لا تبلغ الاوہام ولا تدركه الافهام ولا يشبه الانام حي لا يموت قيوم لا ينام فاضل امام ابو جعفر طحاوی رحمت اللہ علیہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں بتایا پچھلے درس میں جو ہم نے پڑھا پانچ نکات بہت ہی اہم تھے جس میں ربوبیت الوہیت اسماء و صفات آ گئی پڑھے تھے ہم پہلا نقطہ ان اللہ واحد اللہ شریک لہ یقین اللہ تعالیٰ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے بتایا تھا ہم نے کہ اس میں کتاب لے لیں جن کے پاس کتاب نہیں ہے آپ جن کے پاس کتاب نہیں ہے لے لیں حارث بھائی کے پاس کتابیں آپ لوگوں کے لیے لائی گئی جن کے پاس کتاب نہیں ہے لے لیں یہ جو پہلا نقطہ ہے ان اللہ واحد لا شریک لہ اس میں توحید کی تینوں قسمیں آ گئیں اللہ تعالیٰ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں
तो उसकी रुबूबियत में वो अकेला है, एक है, एक ही रब है, और उसकी उलूहियत में एक ही माबूद है, कोई शरीक नहीं है उसकी इबादत में, उसकी रुबूबियत में, अस्मा और सिफात में, उसकी अस्मा और सिफात में भी कोई उसका शरीक नहीं है। वला शय मिथला, ये भी पढ़े थे हम, उसके जैसी कोई चीज नहीं है। इसमें तौहीद अस्मा सिफात है, मिथलियत की नफी की गई है, अल्लाह के मिथल, अल्लाह के जैसे कोई चीज नहीं है। तो इसमें अस्मा सिफात, इसकी इससे अस्मा सिफात साबित होते हैं कि अल्लाह के नाम और अल्लाह की सिफात में वो तन्हा है, उसके मिथल यानी उसके नामों के जैसे किसी के नाम उसकी सिफात की जैसी किसी की सिफात है नहीं है। वला शय युजिज़ुहु, कोई चीज उसको आजिज नहीं कर सकती है, क्यों? इसलिए कि वो कदीर है, हर चीज पर कुदरत रखता है। इससे तौहीद रुबूबियत की दलील मिलती है, ये तौहीद रुबूबियत है, ये क्या है? तौहीद रुबूबियत है। वला इलाहा गैरो, और उसके सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, इसमें क्या है? तौहीद उलूहियत। कदीमुन बिला इब्तिदा, दाइमुन बिला इंतहा, यहां रुके थे हम, ठीक है ना। कदीम उसको कहते हैं कि जिससे पहले कोई चीज न गुजरी हो, कदीम उस चीज को कहते हैं जो दूसरों से सबकत ले गया हो, आगे बढ़ गया हो, यानी पहले आए और उससे पहले कोई चीज ना आए, तो उसको कदीम बोलते हैं। क्या कदीम अल्लाह ताला के नामों में से नाम है? नहीं, बल्कि इससे ज्यादा मुनासिब लफ्ज है अव्वल, हुवल अव्वल, जो कुरान में है और हदीस में भी है। आए अल्लाह ताला ने फरमाया हुवल अव्वल, अल्लाह ही अव्वल है, अव्वल माने पहला, उससे पहले कोई नहीं। वला आखिर, अल्लाह आखिर है, उसके बाद कोई। हदीस में दुआ है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा अंतल अव्वल, ऐ अल्लाह तू अव्वल है, फलैस क़ब्लक शय, तुझसे पहले कुछ भी नहीं। अव्वल मतलब तू शुरू में है, शुरू से है, तुझसे पहले कुछ नहीं। वांतल आखिर फलैस बादक शय, तू ही सबसे आखिर में है, तेरे बाद कोई चीज नहीं। तो वही मतलब है इनका, अगर सिर्फ कदीम बोल देते तो फिर माना सही नहीं होता था। कदीम बिला इब्तिदा कहा, बगैर इब्तिदा के, यानी उससे पहले किसी की इब्तिदा नहीं, कोई उससे पहले नहीं आया, अल्लाह ही है शुरू से। पहले कौन था? जैसा आया हदीस, कान अल्लाह वलम यकुन शयुन क़ब्लह, अल्लाह था, अल्लाह से पहले कोई चीज नहीं थी। अल्लाह कब से है, ये खैर सवाल नहीं करना चाहिए, लेकिन कदीम बिला इब्तिदा, अल्लाह शुरू से है आखिर तक रहेगा, न अल्लाह से पहले कोई चीज, न अल्लाह के बाद कोई चीज। ये मतलब है कदीम उनके कहने का, बिला इब्तिदा दाइमुन बिला इंतहा, दाइमुन यानी हमेशा रहने वाला, बिला इंतहा, उसकी कोई इंतहा नहीं है, एंड नहीं है, शुरू से है, उससे बिफोर कुछ भी नहीं, अव्वल है, उससे पहले कुछ नहीं है, आखिर है, उसके बाद कुछ नहीं। ये मतलब है उनके ये कहने का, क्या? कदीमुन बिला इब्तिदा दाइमुन बिला इंतहा। इसके बाद आज 26 तारीख मुहर्रम की 1438 हिजरी, अगले नुकात हम पढ़ेंगे जो अभी तालिबे ने आपके सामने पढ़कर सुनाया। ला यफना वला यबीद, ला यफना वला यबीद, ना फना होता है वो, अल्लाह ही के बारे में बता रहे हैं, ना अल्लाह को फना है और ना उसकी बका खत्म होने वाली। यबीद यानी खत्म होने वाला, फना माने फना होने वाला, फना होने वाला मतलब जिसका वजूद खत्म हो जाए, और यबीद का माना होता है कि जिसकी बका खत्म हो जाए, माना तकरीबन एक ही, अल्फाज अलग हैं, मफहूम उसका एक ही। ला यफना वला यबीद, ना वो फना होगा और ना वो खत्म होगा, ऐसे आप तर्जुमा कर सकते हैं। वला यकूनु इल्ला मा युरीद, और वही होता है जो वो चाहता है, वही होता है जो वो चाहता है। ला तबलुगुहुल अवहाम वला तुदरिकुहुल अफहाम, ख्यालात उस तक नहीं पहुंच सकते, ख्यालात तसव्वुर उस तक पहुंच नहीं सकते। वला तुदरिकुहुल अफहाम, अफहाम यानी फहम की जमा, समझ उसका अहाता नहीं कर सकते, समझ भी उस तक नहीं पहुंच सकती। ये तर्जमा कर रहा हूं, आ रहा है आगे, तशरीह होगी उसके बाद।
वला युश्बिहुल अनाम, वो उसके वला युश्बिहुल अनाम, वो मखलूक के मुशाबे नहीं है, मखलूक के मुशाबे नहीं है। हय्युन ला यमूत, जिंदा है मरता नहीं है, जिंदा है मरता नहीं है। कय्यूमुन ला यनाम, कायम है सोता नहीं है, कायम है सोता। देखिए बड़े अहम नुकात हैं ये, पढ़ेंगे इसको। देखिए पहला क्या है, ला यफना वला यबीत, ये जिसमें उन्होंने कहा कि अल्लाह को फना नहीं और उसकी बका को खात्मा नहीं, ये दरअसल साबित कर रहे हैं इससे पहले वाले जुमले। इससे पहले वाले जुमले में क्या कहा था उन्होंने, दाइमुन बिला इंतहा, हमेशा रहेगा, उसको इंतहा नहीं है, यानी आखिर तक होगा, उसके बाद कुछ नहीं है। उसको साबित कर रहे हैं ये कहकर ला यफना, अल्लाह की जात फना होने वाली नहीं, उसको फना नहीं, फना समझते हैं ना, खत्म हो जाना, खात्मा, खात्मा नहीं है उसको। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, ये जो नुक्ता है अकीदे का कि अल्लाह को फना नहीं है और वला यबीद और उसकी बका को खात्मा नहीं है, इसकी दलीलें हैं कुरान में और वो आयत है कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, हर चीज हलाक होगी सिवाय अल्लाह के चेहरे, मतलब अल्लाह बाकी रहेगा, बाकी हर चीज हलाक हो जाएगी, हलाक मतलब खत्म। दूसरी आयत कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका जलाली वल इकराम, हर चीज को फना होना है और बाकी रहेगी तो सिर्फ आपका रब, आपके रब का चेहरा जो जलाल और इकराम वाला है, बुजुर्गी और इज्जत वाला है, उसी को बका है। तो ये कुरान से साबित है ये चीज कि अल्लाह को फना नहीं है, क्योंकि फना होने वाला रब नहीं हो सकता है, रब वो होगा जो बाकी रहेगा, मखलूक को फना है। कुल्लू मनाया ले हफान, जो भी जमीन पर है सबको फना है, फना होना है, बाकी रहने वाली जात किसकी रहेगी, अल्लाह तबारक। ये जो है अल्लाह तबारक व ताला की सिफत है, और अल्लाह तबारक व ताला की सिफत, जितनी सिफात हैं नुक्ता याद रखना, सिफात कमाल है। मैं बता रहा हूं, आप नोट दो जगह कर सकते हैं, इधर या बुक में, बादलों को इधर हमेशा रहता है, ठीक है, कोई मसला नहीं। अभी ना हमने सवाल का सिलसिला नहीं शुरू किया है, आइंदा जुमेरा से शुरू करेंगे हम। अगर इधर रखते हैं बात रख सकते हैं तो रखिए आप, नहीं तो लिखिए। उलमा ने कहा अल किताब तो कैदुल इल्म, लिखना इल्म को कैद करना है, लिखना क्या है इल्म को कैद करना, क्योंकि यहां से चीज जा सकती है, लिखी हुई चीज नहीं मिट सकती, इलाह कि आप खुद मिटाए, मिटती नहीं है वो चीज, इसीलिए क्या कहा गया अल किताब तो कैदुल इल्म, लिखना इल्म को कैद कर लेना है, आपने कैद कर लिया, क्योंकि सुनकर भूल सकता है इंसान, इसे भूल जाते हैं ना, लिखी हुई चीज याद रहती। पॉइंट्स ये जहन में रखें कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की जितनी सिफात वो सब कमाल की, किसी सिफत में नुक्स और ऐब नहीं, और फना होना यह ऐब है, सही है या नहीं। एक चीज खत्म हो जाएगी तो इसका मतलब इसमें ऐब है, एक चीज हमेशा बाकी रहेगी ये कमाल, और अल्लाह तबारक व तआला के सिफात सिफात कमाल है। मखलूक में जो सिफात है वो कमाल नहीं है, उनमें नुक्स और ऐब है। हम और आप बाकी हैं या खत्म हो गए अभी, मखलूक के अंदर सिफत है ये, मखलूक रहती है दुनिया में, उसका वजूद है ना मखलूक का, तो मखलूक का वजूद क्या फना होगा या नहीं होगा, ये उसके वजूद का नुक्स है, ये उसके वजूद का नुक्स है और ऐब है, क्या कि वो फना होगा, वो खत्म होगा, समझ में आ रहा है, वो चीज खत्म हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला की हर सिफत सिफत कमाल है,
अल्लाह सुनता है, इंसान सुनता है, सुनने की सिफत अल्लाह में भी है मखलूक में भी है। अच्छा, जानवर सुनते हैं, सुनते हैं, सुनने की सिफत मखलूक में भी है खालिक में भी है। सिफत सुनना, सुनना खालिक में जो सिफत है वो कमाल की, क्या है? मैंने कहा अल्लाह की तमाम सिफात क्या है? कमाल। बंदे बंदों की तमाम सिफात, मखलूक की तमाम सिफात। हम जो सुनते हैं, अल्लाह का सुनना हमारे सुनने के जैसा है नहीं। अल्लाह अरफात में सबकी दुआ सुनता है, हर आवाज को सुनता है। आवाज गड़बड़ नहीं होती है, अल्लाह डिस्टर्ब नहीं वाली चीज नहीं है, सही ना? हम क्या सबकी आवाज सुनते हैं? दीवार के पीछे क्या हो रहा है, क्या बातें हो रही है आपको नहीं सुनाई? दूर बैठा इंसान आपसे कुछ बोलेगा तो आप सुनेगी? चार पांच आवाजें आपके सामने अगर उठेंगी तो आपको सुने नहीं रहा, सुन नहीं रहा। ये क्या है? और कान फट भी सकता है, कान का पर्दा फट सकता है। और जब आदमी मर जाता है तो उसका सुनना क्या सुनते हैं? मुर्दे। क्या मुर्दे सुनते हैं? जवाब, नहीं सुनते। इन्नका ला तुस्मउल मौता। अल्लाह ने फरमाया ए नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन आप मुर्दों को नहीं सुना सकते। मुर्दे, अल्लाह उस मुर्दे को जिसके पास, जिसको छोड़कर लोग वापस लौटते हैं तो उनके कदमों की आहट सुनाता है। हदीस है, पर्टिकुलर है, खास चीज सुनाई जाती है अल्लाह की तरफ से। और वहां यह बताया गया है कि लौट कर जाने की उनकी आवाज, वहां क्या क्या हुआ वो नहीं। लौट कर जो जाते हैं मय्यित के पास से लोग, तो उनके लौटने के कदमों की आहट सुनाई देती। क्यों? हिकमत है। ये जिनके लिए तुमने दुनिया गंवा दी, ये तुम्हें छोड़कर जा रहे। सुनता है मुर्दा, उससे साबित है, सही है ना? तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की जितनी सिफात है वो कमाल की, उसमें नुक्स नहीं है। इसीलिए कहा ला यफना, अल्लाह को फना नहीं है, अल्लाह बाकी रहेगा। मखलूक को फना है, अल्लाह बाकी रहेगा, अल्लाह खत्म नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि ये उसकी शान है। रब ऐसे ही होगा, रब वो हो जिसके अंदर सिफात कमाल के हो। चलिए, वला यकूनु इल्ला मा युरीद, सुभान अल्लाह, और वही होता है जो वो चाहता है। क्या बात है! वला यकूनु, और नहीं होती है कोई चीज इल्ला मा युरीद, सिवाय वो जो इरादा करे। युरीद इरादा, युरीद इरादा। अल्लाह तबारक व तआला की एक सिफत है इरादा करना। इरादा मालूम है आपको? जरा तवज्जो से सुनिए, जरा इल्मी बात है, वैसे सारी बात इल्मी है, अभी जो बात आ रही है थोड़ा तवज्जो के हामिल है, तवज्जो चाहिए। इरादा अल्लाह तबारक व तआला का ये सिफत है, जिसको इरादे को हम उर्दू में बोलते हैं चाहना। मशीयत और इरादा दो लफ्ज होते हैं। हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा शा अल्लाह कान व मा लम यशा लम यकुन, जो अल्लाह ने चाहा वो हुआ, जो अल्लाह ने नहीं चाहा। हदीस है, और कुरान की आयत में भी وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ, تم جو چاہتے ہو وہ نہیں ہوتا, اللہ تعالی جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ ارادہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ صفت ہے۔ تو بتایا یہاں مصنف رحمۃ اللہ نے, اللہ جو ارادہ کرتا ہے وہی ہوتا ہے, اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے, اور یہی رب کے لائق۔ वरना अच्छा, क्यों अल्लाह ताला जो चाहता है वो होता है? क्योंकि मखलूक उसकी, मुल्क उसका, हर चीज उसकी। कुरान में अल्लाह ने फरमाया लहू माया, क्या है, लहू माफी समावाती व माफिल, और पढ़े होंगे नहीं आए, लहू माफी समावात, आसमानों में जो कुछ है किसका है? अल्लाह का। वह लहू माफिल, और जमीन में जो कुछ है किसका है? अल्लाह का। यानी आसमान और आसमान का मालिक कौन है? अल्लाह। जमीन और जमीन का मालिक कौन है? अल्लाह। तो उसके मुल्क में कोई ऐसी चीज हो जो वो ना चाहे, ये ऐब है।
اے بھائی ایک چیز اللہ نہیں چاہ رہا ہے اور اس کے ملک میں ہو رہی ہے وہ چیز, اس کا مطلب قدرت نہیں ہے, یہ کمی ہے, یہ اور رب کی ذات ہر کمی سے پاک. سبحان اللہ کہتے ہیں نا آپ اور ہم, اللہ کی ذات پاک کس چیز سے؟ ہر عیب سے. تو یہ عیب ہوگا کہ اس کے ملک میں ایک ایسی چیز ہو رہی ہے جو وہ نہیں چاہتا ہے, اس کی مخلوق ہے. مخلوق کس کی ہے؟ انسان, جن, فرشتے, حیوانات, جماعتات, نباتات, کس کے ہیں؟ اللہ. مخلوق اس کی ایک ایسا کام کرتی ہے جو وہ نہیں چاہتا ہے, ہو سکتا ہے؟ الخلق خلق والملک ملک, خلق اس کا, مخلوق اس کی ہے اور ملک بھی اس کا ہے, تو اس کے ملک میں وہی ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں ایک بہت اہم نقطہ ہے, ارادہ, کون سا ارادہ مراد ہے یہاں پر؟ اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے, یہاں جو انہوں نے لکھا, یہاں مطلب جو پسند کرتا ہے, ارادہ کرتا ہے, اور وہ چیز جس کا ارادہ اللہ نے کیا وہ اس کو پسند ہے, وہ مراد ہے یہاں پر, جس کو اس نے دین بنایا. اللہ کو جو چیز پسند تھی اس کو اللہ نے کیا کیا؟ شریعت اور دین بنائی, اور وہ چیز یہاں ہوتی. عفواً, ارادہ جو ہے میں ایسا سمجھاتا ہوں, یہاں مراد ارادہ کونیہ ہے, قدریہ, شرعیہ نہیں ہے. اللہ کی پسندیدہ چیز ہوتی ہے وہ نہیں ہے, نہیں, یہاں ارادہ کونیہ قدریہ ہے, یعنی کون میں, کائنات میں جو جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اللہ کی مشیت کے تحت ہوتی ہیں, اللہ کے ارادے کے تحت ہوتی ہیں. یہاں سنیے ذرا غور سے, ارادہ اللہ تعالیٰ کا دو قسم کا ہے. کتنا سمجھاؤں گا میں, سمجھنا ہے آپ کو, ٹھیک ہے؟ نمبر دو, دو چیزیں, کیا ارادہ دو قسم کا ہوتا ہے اللہ کا ارادہ. نمبر ایک قسم, ون, کونی قدری, کیا بولیں گے اس کو؟ کونی قدری, ارادہ کونی قدری. نمبر ٹو, شرعی دینی. نمبر دو, شرعی دینی. کیا مطلب کونی قدری, کیا مطلب شرعی دینی؟ ٹھیک ہے نا, یہ دونوں کو سمجھنا ہے نا, کیونکہ یہاں کیا کہا مصنف نے, وہی ہوتا ہے جو وہ ارادہ کرتا ہے. تو یہاں کون سا ارادہ مراد ہے اس کو سمجھنے کے لیے پہلے ارادے کی دو قسمیں سمجھ لیجیے آپ, جو کہ ضروری ہے. پہلی قسم ہے کونی قدری, دوسری قسم ہے شرعی دینی. کونی قدری مطلب کون یعنی کائنات, قدر یعنی قدری, مقدر کیا اللہ نے, مقدر سے تقدیر بنائی اس کائنات میں, اس پوری کائنات کس کی ہے؟ اللہ کی. پوری کائنات میں جو بھی ہو رہا ہے وہ اللہ کے ارادے کے تحت ہے یا اللہ کے ارادے کے ارادے سے ہٹ کر ہے, اس کو پسند ہو ناپسند ہو, ساری چیزیں, اور سے سمجھے بات, اس کو پسند ہو ناپسند ہو ساری چیزیں کیا اللہ کے ارادے کے تحت ہے یا نہیں ہے؟ جو جو چیزیں اللہ کی کائنات میں ہو رہی ہیں وہ اللہ کے ارادے کے تحت ہو رہی ہیں, چاہے وہ محبوب چیزیں ہوں, اس کو اللہ تعالیٰ کو بعض چیزیں محبوب ہیں, پسند ہیں, جیسے ایمان لانا, نیک عمل کرنا, صلاح پڑھنا, تفصیل میں مت جائیے, ایمان اللہ کو پسند ہے جی, اور نیک عمل, اچھا اس کے مقابلے میں کفر اللہ کو پسند ہے نہیں پسند, شرک اللہ کو پسند ہے, برا عمل اللہ کو پسند ہے. کائنات میں سب ہو رہا ہے نا, ایمان بھی, کفر بھی, اچھا عمل بھی, برا عمل بھی, توحید کے تقاضے بھی ہو رہے ہیں, شرک پر بھی ہو رہا ہے عمل, ہے نا. ارادہ کونیہ ہے یہ سب, یعنی کائنات میں اللہ کے ارادے کے تحت ہو رہی ہے چیز, سمجھ رہے ہیں بات کو یا نہیں؟ پسند نہیں ہے اس کے ملک میں, اس کی کائنات میں جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں عمومی طور پر, چاہے وہ اللہ کو ناپسند کیوں نہ ہو,
वो इस इरादे के तहत है, पहली किस्म का जो इरादा है कौनी कदरी जो मैंने आपको लिखवाया, कौनी कदरी अल्लाह ने मुकद्दर किया है भाई, अल्लाह ने मुकद्दर किया है और अल्लाह की कायनात में चीज हो रही है, समझ में आया पहली किस्म। नंबर दो शरई दीनी, शरई दीनी यानी अल्लाह ने जो शरीयत बनाई, शरीयत क्या है इस्लाम, दीनी यानी दीन, दीन क्या है शरीयत मुहम्मदी, दीन इस्लाम, ये जो दीन है इस्लाम है जिसमें ईमान सला सौम जकात हज उमरा सच बोलना हलाल कमाना ये सब चीजें क्या है, दीन है या नहीं है, शरीयत है या नहीं, ये काम भी हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, ये अल्लाह को पसंद है और अल्लाह ने इनका हुक्म दिया है, अल्लाह ने इनका हुक्म दिया है, तो ये जो है अल्लाह के दूसरी किस्म के इरादे के तहत जो अल्लाह को पसंद है, अल्लाह ने जिसका हुक्म दिया है। अगर आप सलाह पढ़ते हैं तो ये इरादा शरिया कौनिया है, शरिया दीनिया है, शरीयत पर अमल, अल्लाह को जो चीजें पसंद थी, अल्लाह को जो चीजें महबूब थी, अल्लाह ने उनको क्या बनाया, दीन बनाया, शरीयत बनाकर दुनिया में नाजिल कर दिया। अब दुनिया में अल्लाह की पसंदीदा चीजें अगर की जा रही हैं, ईमान नेक अमल, तो ये कौन सा इरादे के तहत है, अल्लाह के शरीयत। और इसके अलावा उमूमी तौर पर कायनात में चाहे अच्छे काम बुरे काम जो हो रहे हैं कौनी कदर, समझ में आया। अब ये नहीं बोलना कि क्यों अल्लाह ने ऐसा किया है, हाँ? अच्छा, इसमें जो है इस कौल में रद है कदरिया और मुतज़िला का, दो फिरके आए, एक फिरका नाम, फिरके का नाम कदरिया, दूसरे का नाम मुतज़िला। कदरिया कदर तकदीर, तकदीर का इनकार करने वाला, मुतज़िला एक फिरका है। इन लोगों का क्या अकीदा है कि ईमान जो इंसान लाते हैं वो अल्लाह के इरादे से लाते हैं, और काफिर जो कुफर करता है वो अल्लाह के इरादे से नहीं, इरादे से हटकर है। क्या बोलते हैं, मोमिन का ईमान अल्लाह का इरादा है और काफिर का कुफर ये अल्लाह का इरादा नहीं है, इनकार करते हैं अल्लाह के इरादे कौनिया का कदरिया। ये कौल फासिद है, क्योंकि इसका मतलब साफ साफ ये हो रहा है कि रब है ही नहीं, या अल्लाह ताला कुदरत वाला ही नहीं है, उसके मुल्क में एक ऐसी चीज हो रही है जो वो नहीं चाहता है, उसके इरादे से खारिज है, ऐसा कैसे हो सकता है, मुल्क किसका, मखलूक किसकी, अल्लाह। तो ये कहना कि नहीं काफिर का कुफर अल्लाह के इरादे से हटकर है, अल्लाह को कोई इख्तियार नहीं, इख्तियार अल्लाह के इरादे से हटकर है, मशीयत से हटके है, यह गलत है, उसको पसंद नहीं है, यह सही, समझ रहे हैं। घर में ऐसे काम होते हैं जो इंसान नहीं चाहता है, घर किसका, घर के ओनर का है, काम ऐसे हो रहे हैं, बच्चे ऐसे काम करते जो आप बाप नहीं चाहता, मिसाल के तौर पर नहीं चाहता है, लेकिन वो चीज हो रही। तो ये कहना कि नहीं नहीं ये घर का मालिक नहीं है ये आदमी, ऐसे कहना इसके घर में एक ऐसी चीज हो रही है जिसको पसंद ही नहीं है, भाई पसंद नहीं है लेकिन इरादे से हटके नहीं है, वो कह बंदों को अल्लाह ने इख्तियार दिया है ईमान का कुफर का, आजमाइश ही है ये, इरादा कौनिया कदरिया अल्लाह हुआ, हम नहीं कह सकते, हम ये नहीं कहेंगे कि अल्लाह ने क्यों किया ऐसे, अल्लाह क्यों, अल्लाह के ये क्यों वाला सवाल सलफ़े सालेहीन ने कहा कि ये हराम है अल्लाह के सिफात के बारे में कहना, दो अल्लाह के अफ़ाल के बारे में और अल्लाह की सिफात के बारे में क्यों और कैसे। अल्लाह के अफ़ाल के बारे में क्यों का सवाल जायज नहीं है, पॉइंट है ये नुक्ता, अल्लाह के अफाल अल्लाह के कामों के बारे में क्यों कहना जायज नहीं, अल्लाह की सिफात के बारे में कैसे कहना जायज, क्यों कैसे, दो अल्फाज अफाल में और समझ रहे, अल्लाह के काम, अल्लाह क्यों बारिश बरसाता है, अल्लाह ने क्यों ऐसे पैदा किया, अल्लाह ने क्यों ऐसे किया, ये अल्लाह के करने के बारे में क्यों का सवाल क्या है, ये हराम है जायज नहीं है। इमाम बरबहारी रहमतुल्लाह अपनी किताब शरह सुन्ना में कहते हैं ला युकालु फिर रब सुभानहू व तआला लिमा व कैफा, रब्बुल आलमीन के बारे में लिमा व कैफा नहीं बोला जाएगा, लिमा माने वाई क्यों, कैफा यानी हाउ,
Why? How? नहीं बोलना, हराम है। बड़ा अच्छा अरबी का जुमला है, सलफ कहते हैं ला तकुल लिमा लिमा अमर अल्लाह वलाकिन कुल बिमा अमर अल्लाह। ला तकुल लिमा अमर अल्लाह वलाकिन कुल बिमा अमर अल्लाह। क्या मतलब? लिमा यानी क्यों, बिमा यानी क्या। ये मत कहो कि अल्लाह ने क्यों हुक्म दिया है, ये कहो अल्लाह ने क्या हुक्म दिया है। कितना प्यारा है, नहीं है? बहुत अच्छा लगा मुझे भी, मैं मुताला कर रहा, मैंने कहा मैं इन लोगों को समझाऊंगा, समझते हैं सब, समझना होगा, अरबी है तो उर्दू में समझाना मुश्किल है। ठीक है, ये मत कहो कि क्यों अल्लाह ने हुक्म दिया, ये कहो कि अल्लाह ने क्या हुक्म दिया है। अदब का तकाजा ये है, बेअदबी होगी ये कहना क्यों, सही है या नहीं? अरे भाई अल्लाह की जात तो हर ऐब से पाक है, बादशाह अगर ऑर्डर दे किसी को दरबार में, कहे कि ये इस तरफ जो चीज रखी हुई है उसको उठा के जरा बाहर फेंक देना, कोई भी चीज घुसा दे, क्या बोलेंगे है? क्या ठीक नहीं, कोई चीज बताइए ना, दरबारों में गए होंगे ना आप लोग, बड़े लोग वो तो इमाम, दरबारों में क्या चीज होती है, बादशाह के दरबार में क्या चीज होती है भाई? गुलदस्ता। चलिए भाई गुलदस्ता, चलिए हम जब देखें, बादशाह ने कहा ये गुलदस्ता उठा के बाहर फेंक दो, अगर खादिम उठा के बाहर फेंक देगा तो उसको उसकी तारीफ हो, कहेंगे ये समझदार, ओबीडियंट सर्वेंट, ये फरमाबरदार। अगर वो पूछेगा बादशाह इतना प्यारा गुलदस्ता है आप क्यों इसको फोड़ने का हुक्म दे रहे हैं, बादशाह बोलेगा इसका सर फोड़, फिरेगी नहीं फिरेगी बादशाह? क्या उसको बाअदब गुलाम कहा जाएगा या बेअदब गुलाम कहा जाएगा जो ये पूछ रहा है बादशाह से कि बादशाह आप क्यों ऑर्डर दे रहे हैं इस गुलदस्ते को बाहर निकालने का? अल्लाह के साथ अदब वाजिब है, ये मत कहो कि क्यों। अल्लाह के अफाल के बारे में मैंने शुरू में बताया था, जो पहले पहले आए वो आगे आगे आ जाए, वरना बाद वाले आगे आके बैठ जाएंगे, जगह मिल जाएगी ना, ये एक सफ बना के बैठे तो अच्छा रहेगा। अल्लाह के बारे में ये मत कहो कि क्यों अल्लाह ने ऐसा किया है, क्यों अल्लाह ने हुक्म दिया है, ये कहो कि अल्लाह ने क्या हुक्म दिया है। तो क्यों अल्लाह के अफाल के बारे में बोला जाता है जो हराम है, जायज नहीं, और अल्लाह की सिफात के बारे में कैसे, आगे आ रहा है वो क्या बोला जाएगा कैसे। चलिए तो इसमें जो है रद है, किसमें? अल्लाह जो चाहता है वही होता है, इसमें रद है कदरिया मुतज़िला पर, जिन्होंने ये बात बयान की है कि लोग सब जो लोग ईमान लाते हैं वो अल्लाह के इरादे से ईमान लाते हैं, लेकिन काफिर जो है कुफर इख्तियार करता है वो अल्लाह के इरादे से हटकर है। ये चीज जो है ये इनका कौल फासिद है, बेकार है, गलत बातिल है, कुरान की रोशनी में, हदीस की रोशनी में और अक्ल सही की रोशनी में। कुरान क्यों? क्योंकि कुरान में ये बात बताई गई है कि अल्लाह ताला जो चाहता है वही होता है दुनिया में, तुम जो चाहते हो वो नहीं होता, अल्लाह ताला जो चाहता है वो होता है। उसमें नहीं है वो आयत, वहां भी है मशीयत का जिक्र, इन्नका ला तहदी मन अहबबत वलकिन अल्लाह यहदी मन यशा, तुम जिसको चाहे हिदायत नहीं दे सकते, अल्लाह जिसको चाहे हिदायत दे सकता है। और वो आयत नहीं है कि अल्लाह जिसको हिदायत दे उसको कोई गुमराह नहीं कर सकता, अल्लाह जिसको गुमराह कर दे। तो इनका यह कहना कदरिया का मुतज़िला का कि नहीं काफिर का कुफर अल्लाह के इरादे से खारिज है, इनका यह कहना इसका मतलब अल्लाह की कुदरत नहीं, अल्लाह के मुल्क में एक ऐसी चीज हो रही जो अल्लाह नहीं चाहता है इरादे से हटकर, तो फिर अल्लाह नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये कमजोरी तसव्वुर की जाए, और कमजोर रब नहीं हो सकता, हमारा रब कमजोर नहीं, बल्कि हर चीज पर उसकी कुदरत है। वमा तस्कुत मिन वरक़तिन इल्ला बिइज़्निही, कुरान में अल्लाह ने कहा कि एक पत्ता भी गिरता है तो अल्लाह के हुक्म से गिरता है ना, अल्लाह के हुक्म के बगैर पत्ता नहीं गिर सकता भाई, तो बड़े बड़े काम तो दूसरे बात की बात। चलिए हाँ, ये हम जरूर कहेंगे कि ये जो चीजें हो रही, जैसे काफिर का कुफर, ये अल्लाह की पसंद नहीं है, ना अल्लाह ने इसका हुक्म दिया है,
بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسند ہے, محبوب چیز نہیں, کیونکہ جو محبوب ہے وہ شریعت میں ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ اس طریقے سے دو ارادے ہیں, ایک کونی قدری, دوسرے شرعی دینی. یہاں جو کہہ رہے ہیں کہ لا یکون الا ما یرید, اس سے مراد کونی قدری ہے, وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اس لیے حدیث میں ہے نا, حدیث میں ہے نا کہ اگر تم کوشش کرو, بڑی اچھی حدیث ہے, احرص علی ما ینفعک, نفع بخش چیزوں کے لیے کوشش کرو. سنیے بڑی اچھی حدیث ہے, نفع بخش چیزوں کے لیے کوشش کرو, اور اگر کوئی نقصان ہو جائے, کوشش کس کے لیے کرنا ہے؟ نفع بخش, اور عاجز مت ہو جانا, کمزور مت ہونا, جدوجہد کرنا, جس سے فائدہ ہو سکتا ہے وہ کام کریے, جائیے آگے بڑھیے, محنت کیجیے, محنت بھی کیے, فائدے والی چیز کے لیے کیے, لیکن ہوا کیا, نقصان. تو یہ مت کہو کہ اگر میں ایسے کرتا تو ایسے ہوتا, بلکہ یہ کہو قدر اللہ ما شاء, اللہ نے مقدر کیا, اللہ نے جو چاہا ہوا, ہے نہیں ہے مشیت. تو اس طریقے سے ارادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہوتا ہے, قدری شرعی. میرے خیال سے بات سمجھ میں آ گئی. اس کے بعد کہتے ہیں مصنف آگے, لا تبلغہ الاوہام ولا تدرکہ الافہام. کیا مطلب لا تدرک؟ اچھا ایک منٹ, اس سے پہلے قرآن میں ایسے وہ آیت دلیل میں شرح میں لکھے ہیں بہت ساری ارادے کے متعلق, ٹھیک ہے, اب اس کے اوپر ہم اگلا پوائنٹ جو 8 پوائنٹ ہے اس سے پہلے 7 پوائنٹ کے متعلق بہت ساری آیتیں ہیں قرآن میں. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. اللہ کے ارادے کے بارے میں آیتیں ہیں قرآن میں, کونی قدری ارادے کے بارے میں بھی آیتیں ہیں, شرعی دینی کے بارے میں, یعنی اللہ تعالیٰ کی کائنات میں وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, اس کے بارے میں بھی آیتیں ہیں, اور اللہ نے جو پسند کیا, جو اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے جس کو اللہ نے شریعت بنا کر اتارا, اس کے متعلق بھی آیتیں ہیں. یہ دیکھیے کونی قدری کے بارے میں آیتیں ہیں, اللہ تعالیٰ جس کو چاہے ہدایت دے, اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دینے کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے, اور اللہ تعالیٰ جس کو گمراہ کرنے کا ارادہ کر دیتا ہے اس کے سینے کو اللہ تنگ کر دیتا ہے, گویا کہ وہ آسمان پر چڑھنے کی کوشش کر رہا ہے. ارادہ کو نہیں, اللہ جس کو گمراہ کرنا چاہے اس کو ہدایت کوئی, کونی قدر ہی, خلاص اللہ نے مقدر کیا اس کے حق میں کیا گمراہ, خلاص اب اس کا سینہ اسلام کے لیے نہیں کھل سکتا ہے, توفیق نہیں ہوگی اس کو, گمراہ خلاص. دوسری آیت ولا, دیکھیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کیا کہا, ولا ينفعكم نصحي ان اردت ان انصح لكم ان كان الله يريد ان يغويكم. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا میری نصیحت تمہارے لیے فائدہ نہیں دے گی اگر میں نصیحت کرنے کا ارادہ کروں اور اللہ تمہیں برباد کرنے کا ارادہ کر دے. دیکھ رہے ہیں نوح پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں, میری نصیحت کوئی فائدہ نہیں دے گی تمہیں اگر میں نصیحت کروں, ویل وشر بنوں تمہارا, اچھی چیزیں وہ کروں تمہارے لیے, اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے بربادی کا ارادہ کر لے, اللہ تمہیں گمراہ کرنے کا ارادہ کرے تو میری نصیحت تمہارے لیے کوئی کارگر نہیں ہوگی. ارادہ کونی ہے, قدری ہے, معلوم ہو رہا ہے نہیں معلوم ہو رہا ہے. اسی طریقے سے ایک اور ایک آیت ہے, ولیکن اللہ یفعل ما یشاء, لیکن اللہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے, اللہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے. اچھا ارادہ دوسری قسم کا ارادہ دینی شرعی, آیتیں موجود ہیں, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تعالیٰ آسانی تمہارے لیے ارادہ کرتا ہے, مشکل تمہارے لیے ارادہ کرتا ہے, مطلب جو دین ہے وہ آسان ہے, کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر پڑھو, پانی ہو تو وضو کرو, پانی نہیں اویلیبل نہیں ہو تو تیمم کر لو, اللہ تمہارے لیے آسانی کر رہا ہے, یہ دین ہے نا, یہ کیا ہے, دین ہے. اسی طریقے سے واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما, اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا ہے کہ تم کو معاف کر دے, اور جو لوگ شہوت کے پیچھے بھاگتے ہیں وہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم ہٹ جاؤ سیدھے راستے سے. یہاں ارادہ اللہ کا کیا ارادہ مانو, توبہ, اللہ تم کو معاف کرنا چاہتا ہے, تم توبہ کرو, اللہ تمہارے توبہ کو قبول کرنا چاہتا ہے. یرید اللہ ان یخفف, یرید کئی جگہ ہے, ارادہ ہے, یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا, اللہ تعالیٰ تم سے کم کرنا چاہتا ہے, انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج ولکن یرید لیطہرکم ولیتم نعمتہ علیکم, یہ بھی آیت ہے, اللہ تعالیٰ تم کو کسی تنگی میں نہیں رکھنا چاہتا ہے,
بلکہ اللہ تعالیٰ تم کو پاک کرنا چاہتا ہے اور اپنی نعمت کو پورا کرنا چاہتا ہے. یہ تمام آیتیں جو ابھی میں پڑھ کر سنا رہا ہوں ان میں اللہ کے ارادے معلوم ہو رہے ہیں. تو اللہ کے ارادے کونی بھی ہیں, قدری بھی ہیں, اللہ کے ارادے شرعی بھی ہیں. منتر بند اس کے بعد کہتے ہیں کہ لا تشبیہ, کیا ہے لا تبلغہ الاوہام, کیا مطلب لا تبلغہ الاوہام, خیال اس تک نہیں پہنچ سکتے, خیالات اس تک نہیں پہنچ سکتے. ولا تدرکہ الافہام, اور فہم اس کا ادراک نہیں کر سکتے. ادراک کہنے احاطہ, کیا مطلب اس کا, اس کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات, اس کے جو اسماء و صفات کے متعلق ہے, اللہ تبارک و تعالی کے جو اسماء و صفات ہیں اس کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا ہے. کیفیت دیکھیں, لا تبلغ الاوہام, خیال اس تک نہیں پہنچ سکتا ہے. اللہ کی ذات ہے ہمیں, کیا ہم بیٹھ کر خیال کریں, تصور کریں کیسے اس کی ذات ہے, تو کیا ہمارا خیال پہنچے گا وہاں تک؟ کیفیت مجہول ہے. بندے اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتے ہیں, اللہ تک نہیں پہنچ سکتے ہیں کہ وہ کیسا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا, اللہ بندوں کا علم اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتا. بلکہ آیت الکرسی قرآن کی سب سے عظیم آیت, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, پڑھیے رضوان بھائی, پڑھیے آپ. بس ولا يحيطون بشيء من, اللہ کے علم کا کوئی احاطہ نہیں پہنچ سکتے آپ اللہ تک, اللہ آپ تک پہنچتا ہے. آپ کے بارے میں اللہ سب کچھ جانتا ہے, ہم اللہ کے بارے میں وہ جانتے ہیں جو ہمیں بتایا گیا, جو اللہ نے اپنے لیے یا اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے لیے ثابت کیے, وہی چیزیں ہم ثابت کریں گے. ہم نہیں پہنچ سکتے, وما اوتیت من العلم الا, ہم اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی عظیم ہے. آیت الکرسی بھی ولا یحیطون بشیء من علمہ, اللہ کے علم کا شیء کسی چیز تھوڑا سا بھی احاطہ ہم نہیں کر سکتے. ولا تدرکہ الافہام, ہماری سوچ سمجھ اللہ کا ادراک نہیں کر سکتی. جو بتایا گیا اس پر ایمان لائیں گے ہم. کیسے اللہ اس سلسلے میں جو ہے بہت ساری آئے, یہ جو بات کہہ رہے ہیں, یہ لا تدرک الافہام, اللہ کے صفات اللہ کے اسماء اس کا ادراک ناممکن ہے. جیسے اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے, کیا فہم پہنچ سکتا ہے کسی کا؟ دنیا میں فہم مختلف ہے, ہر ایک کی سوچنے سمجھنے کی عقل ہے. کیا ہماری عقل اس کا ادراک کر سکتی, ادراک کہہ رہے ہیں اس کا علم حاصل کر سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر کیسے مستوی ہے؟ اسی لیے جب اللہ کے اسماء و صفات کا ذکر آیا تو سلف صالحین نے کیا کہا, ہم مانیں گے بلا کیف, اثبات بلا کیف, ہم ثابت کریں گے اللہ کے صفات کو, اللہ سنتا ہے, اللہ دیکھتا ہے, اللہ عرش پر مستوی ہے, اللہ اترتا ہے, اللہ غصہ ہوتا ہے, اللہ ہنستا ہے, صفات کو ثابت کریں گے بلا کیف, بغیر کیفیت کے, کیونکہ کیفیت ہمیں بتائی, کیفیت نہیں ہے یا نہیں بتائی گئی ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کہا کہ آپ لوگ کہتے ہو, امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ کے امام تھے, امام مالک رحمت اللہ علیہ کیا کہتے ہیں, امام مالک رحمت اللہ علیہ مسجد نبوی کے مدرس تھے, ان کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا کہ آپ کہتے ہو کہ اللہ عرش پر مستوی ہے, اللہ عرش پر مستوی ہے, تو ذرا بتائیے کہ استواء کیسے ہے, مطلب کیسے مستوی ہے اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کیسے مستوی ہے؟ تو بتایا, جواب دیا, الاستواء معلوم والکیف مجہول والسوال عنہ بدع. استواء معلوم ہے, کیفیت نہیں معلوم ہے, کیفیت کے بارے میں سوال کرنا بدعت ہے. استواء یعنی اللہ عرش پر بلند ہے,
इस्तवा का माना बुलंद हुआ, ये माना इस्तवा मालूम है क्या? अरबी में इस्तवा किसको कहते हैं ये मालूम है, उलू इर्तफा बुलंदी को कहते हैं इस्तवा, किसमें? अरबी में। कैफियत बुलंदी की, अल्लाह कैसे बुलंद है, अल्लाह कैसे मुस्तवी है, नहीं मालूम है। ये नहीं कहा कि नहीं है, मादूम नहीं कहा, मजहूल कहा। मजहूल यानी हमें नहीं मालूम, ये नहीं क्या है किसी को नहीं मालूम, अल्लाह को मालूम है, अल्लाह को। ये पॉइंट है, हम कैफियत का इनकार नहीं कर रहे हैं, कैसे अल्लाह जानता है, हमें नहीं मालूम। हम अपने जहालत किसको बोलते हैं? मजहूल यानी मालूम, मजहूल दो वर्ड है, मालूम यानी मालूम पता है, हाँ अच्छा ये उर्दू अच्छा है, मालूम यानी पता है, मजहूल यानी नहीं पता है। तो कैफियत हमें नहीं पता, हम ये नहीं कह रहे कि कैफियत नहीं है। इस्तवा मालूम है, क्या मालूम? इस्तवा का माना मालूम है। अल्लाह सुनता है मालूम है, क्या मतलब? सुनता है अल्लाह, सुनता है मालूम है, कैसे सुनता है नहीं मालूम। हम ये नहीं कह रहे हैं कि नहीं सुनता ही नहीं, कैफियत का सुनता है, कैसे सुनता है हमको, अच्छा क्यों नहीं मालूम, अच्छा सुनता है कैसा मालूम भाई, जल्दी जल्दी समझिए, नमाज का वक्त पड़ा नहीं भाई, मुख्तसर जल्द। अल्लाह सुनता है कैसे मालूम? कुरान में उसने कहा है, उसने अपनी किताब में कहा है कि वो सुनता है, उसके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है वो सुनता है, सलफ़े सालिह ने कहा वो सुनता है, हमने कहा कैसे सुनता है? अल्लाह ने नहीं बताया, समझ में आ रहा साजिद साहब? अल्लाह सुनता है कुरान में है, कैसे सुनता है कुरान में नहीं है, हदीस में है कैसे सुनता है, सहाबा ने पूछा कैसे सुनता है, हाँ इसलिए सवाल बिदअत है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने कहा कि इस्तवा मालूम है, कैफियत नहीं मालूम है, सवाल करना कैफियत के बारे में बिदअत है, इसको यहां से निकालो बोले मस्जिद से, क्योंकि वो गड़बड़ करने आया था, बाल लोग गड़बड़ करने आते मालूम है, हाँ मालूम है, बाल लोग सुनने आते, बाल लोग क्या करने आते, कीड़े निकालना बोलते उस उर्दू में, शोशे छोड़ के जाना आते ऐसे, तो बी केयरफुल रहना पढ़ाने वाले को, क्या रहना समझना कौन बैठा हुआ है कैसा है, ख्याल करना, हाँ सवाल करते नहीं रोक देना, बाद लोग शोशा छोड़ के चले आते, वैसे ही आया था वो बदमाश, बोला आप लोग कहते हो अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, कैसे इस्तवा है, बोलो मतलब बैठा लेटा ये पूछा कैसे, सवाल ही गलत है। मैंने कहा ना क्या अल्लाह के अफाल के बारे में क्या बोलना क्या नहीं बोलना, और अल्लाह के सिफात के बारे में क्या नहीं बोलना, अब देखो आज का दर्स है बताइए जरा, भाई किसके बारे में क्यों नहीं बोलना, किसके बारे में कैसे नहीं बोलना, अफाल के बारे में क्यों नहीं पूछना, सिफात के बारे में कैसे, तो क्या करना फिर? कहते हैं जैसे आया है वैसे ही मानो। अल्लाह सलफ सालहीन कहते हैं मुर्रुहा कमा जाअत बिला कैफ, अल्लाह की सिफात जैसे जिक्र की गई है वैसे ही मानो बगैर कैफियत के। और ये जो सुभान अल्लाह ये जो कौल है इनका ला तब क्या ला तुबलिगुहुल ला तबलिगुहुल औहाब वला तुदरिकुहुल अफहाम, इसमें रद है उन लोगों का जो अल्लाह के सिफात को मखलूक से मुशाबा देते, अल्लाह सुनता है जैसे हम सुनते हैं, अल्लाह उतरता है जैसे हम उतरते हैं, अल्लाह देखता है जैसे हम देखते हैं, उनका रद है। और इसी तरीके से उनका भी रद है जिन्होंने कोशिश की अल्लाह के सिफात का इनकार करने, इनकार भी नहीं है हम देखो ये क्या वसत है, वसत दरमियानी, ना हम इनकार करते हैं कि सुनता नहीं है, अर्श पर मुस्तवी नहीं है, कुछ नहीं मानते हैं, बाद लोगों ने इनकार किया तो हम उनके जैसे नहीं है, अच्छा बाद लोग मानते हैं लेकिन कैसे मानते हैं, मखलूक के जैसे, कहते हैं जैसे आप सुनते हैं ना वैसे अल्लाह सुनता है, हराम ये बोलना, अरे आप जैसे सुनते वैसे अल्लाह सुनता है, बल्कि बाद लोगों ने जाएगा अल्लाह उतरता है कैसे, जैसे आप सीढ़ी से नीचे उतरते हो ना ऐसे, अरे ये क्या कर रहे हैं आप, अल्लाह की सिफत की कैफियत बता रहे हैं जो कुरान और हदीस में बताई नहीं गई है, तो ये बहुत अहम मसला है, कैफियत नहीं बता, क्यों भाई? क्योंकि कैफियत अकल ये वही बता, अकल इदराक नहीं कर सकती, समझ नहीं सकते हम, आप बैठ के समझ सकते हैं अल्लाह कैसे सुनता है, अल्लाह कैसे अर्श पर मुस्तवी है, नहीं है, इसीलिए इस बात को मालूम रखना समझना चाहिए कि अल्लाह की सिफात पर ईमान लाएंगे बगैर कैफियत, इस बात उन बिला कैफ साबित करेंगे बगैर कैफियत के।
उसके बाद आगे मुसनिफ कहते हैं वला युशबिहुल अनाम, अल्लाह अपने मखलूक के जैसे, यहां अनाम मखलूक को कहते हैं, अगर उनकी मुराद इंसान है तो ये सही नहीं है, मखलूकात मुराद है, जैसा शर्म है, तमाम मखलूकात अल्लाह अपने मखलूक के जैसे नहीं है, क्यों, वो गुजर चुकी, इससे पहले आयत पढ़े थे हम, नहीं सक मिथली ही, मिथलियत है ही नहीं, अल्लाह के जैसी कोई जात है, कोई मखलूक है नहीं। अच्छा मखलूक मखलूक में फर्क है या सेम सेम है, मैं और आप और हमारी बिल्लियां, हमारे कुत्ते, हमारे हैवानात, समझाने के लिए बोल रहा हूं, देखिए आपके मेरे हाथ है ना, ये देखिए हाथ है, और कुत्तों के भी हाथ ऐसे ही हैं, बिल्लियों के हाथ भी ऐसे हैं, जानवरों के हाथ भी ऐसे हैं, हत्ती का हाथ भी ऐसे ही है, आप मैं जैसे देखते हैं वैसे कुत्ते बिल्लियां देखते हैं, तो उस बिल्ला में जाली नहीं भाई, मेरा देखना बिल्ली का देखना अलग है, मेरा हाथ बिल्ली का हाथ अलग है, सही है ना, मखलूक मखलूक में फर्क है या नहीं, जब मखलूक मखलूक में फर्क है यानी मुशाबहत नहीं है, लाइक लाइक जिसको बोलते नहीं है, तो खालिक में मखलूक में मुशाबहत कैसे हो सकती है भाई। शेख उल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने बड़ी प्यारी बात जगह लिखी है, कहा कि जात पर ईमान लाते हो बगैर कैफियत के, सिफात पर भी ईमान लाओ बगैर कैफियत के, अल्लाह की जात के बारे में वो अकीदा रखो जो सिफात के बारे में अकीदा रखते हो, अल्लाह की जात है कैसी है नहीं मालूम, सिफात है कैसे है, जब मखलूक मखलूक की सिफात में फर्क है, बिल्ली का हाथ अलग हत्ती का हाथ अलग सही है, दोनों भी मखलूक है, मखलूक मखलूक पर, अच्छा बिल्ली का हाथ मतलब बिल्ली के जैसे, हाथ किसका बन रहा, द हैंड ऑफ कैट, द हैंड ऑफ एलिफेंट, उसकी निस्बत जिसकी तरफ हो रही है वैसे, जैसे मैं बोलूंगा बिल्ली का हाथ तो आप फौरन समझेंगे अच्छा वो बिल्ली है नहीं, उसका हाथ बोल रहा है, यही हाथ को मैं ले जा रहा हूं किधर, हाथी की तरफ, मुर्गी की तरफ, बकरे की तरफ, दूसरी इंसान की तरफ, जिन की तरफ, इनकी तरफ, इनकी तरफ, सुभान अल्लाह। और यहां एक बात इमाम अहमद रहमतुल्लाह एक बच्चे को समझाते हुए, इमाम अहमद रहमतुल्लाह तकरीबन या सलफ में से किसी, या मुस्नद अहमद में अपन ये वाक्य है कि किसी सलफ ने या इमाम अहमद रहमतुल्लाह का है तकरीबन, मुझे जहन में एकदम नहीं आ रहा, बताऊंगा बाद में, उन्होंने एक बच्चे से कहा कि देखो बेटे अल्लाह की सिफात के बारे में कैफियत जो है नहीं पता कर सकते हैं, नहीं पहुंच सकती अकल, कैसे, तुम देखो फरिश्ते हैं, पर वाले हैं फरिश्ते, कितने पर हैं, मतना वा और बा, दो दो पर हैं, तीन तीन हैं और चार चार है ना पर, और जिब्रील अलैहिस्सलाम में तो 600 है भाई। अब वो बच्चे से पूछे देखो बेटे तुम सोचो 600 पर से कैसे उड़ते होंगे, कैसे होंगे उसकी तरतीब, ऊपर पर होगा नीचे पर होगा, सोचो, सोच सकते, बैठ के सोचो, एक बच्चे को समझाया अकेला, सोच सकते फरिश्तों के परों के बारे में सोचो, तो इनके पर कैसे होंगे, अच्छा जो दो पर वाले होंगे एक ऊपर है एक नीचे है किधर है, अच्छा उड़ते कौन से पर से होंगे, अच्छा तीन वाले तो तीन, वो तीन कहां होंगे पर, अच्छा जो पांच वाले फरिश्ते हैं चार पर वाले वो कैसे होंगे, और जिब्रील तो 600 पर वाले हैं, 600 कहां होंगे उनके, कैसे होंगे, समझ सकते हैं, ये समझ सकते, खामोश हो गया बच्चा। तो कहा देखो बेटे जब अल्लाह की एक मखलूक है अदना सी, मखलूक की सिफात का नहीं पहुंच सकता दिमाग हमारा, तो खालिक के बारे में कैसे सिफात के बारे में पहुंच सकते, ऐसे समझ, जब मखलूक के बारे में हम नहीं समझ सकते, इदराक नहीं है, वहां पहुंच हमारी नहीं है, तो खालिक सुभानहू तआला के बारे में हम कैसे पहुंच सकते हैं, वला युशबिहुल अनाम, वही मतलब है। और आगे भी असल ये पांच पांच बोले, पांच पांच हो नहीं रहे हमारे है ना, पांचवा क्या हय्युल्ला यमूत है ना, हय्युल्ला यमूत कय्यूमुल्ला यनाम, तर्जुमा सुन लीजिए, बाकी तशरीह आगे आ रही है क्योंकि 5-7 मिनट में शायद बाकी रह गए हैं, 10 मिनट है नमाज, नमाज नहीं बोलना, अस्तगफुरुल्लाह, क्या बोला था मैं, सला सला के लिए, हय्युल्ला यमूत जिंदा है मरता नहीं है, वतवक्कल अलल हय्यिल लजी ला यमूत, वतवक्कल अलल हय्यिल कय्यूम, हय्यिल लजी ला यमूत, उस जिंदा पे भरोसा करो जिसको मौत है, आयतुल कुर्सी में अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, हय है अल्लाह जिंदा है मरता नहीं है, हम जिंदा हैं लेकिन मर जाते हैं, कय्यूमुल्ला यनाम, कय्यूम यानी दो माना उसका, खुद कायम है किसी का मोहताज नहीं है और सारी दुनिया उससे कायम है उसके हुक्म पर, दोनों मिलेंगे कय्यूम का, उसकी जात खुद कय्यूम है, वो किसी का मोहताज नहीं है, कायम बिजाती ही है, बजाते खुद कायम है वो, ठीक है, और दूसरा माना सारी कायनात उसके हुक्म पर कायम है, सारी कायनात उसके हुक्म पर कायम है, और ये कुरान से साबित है, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल
قیوم, حدیث میں بھی ان اللہ لا ینام, اسی لیے کہا دیکھیں قیوم لا ینام حی لا یموت, مانا اس کو فکر زندہ ہے مرتا نہیں ہے, کیونکہ مرے گا تو رب مر جائے, یہ عیب ہے, اور مرنے والا رب ختم ہونے والی چیز, جیسے سے پہلے بتایا مرنے والا رب نہیں ہو سکتا ہے, قیوم لا ینام سونے والا بھی رب قائم ہے بذات خود, محتاج نہیں ہے کسی کا. اچھا لا ینام کیوں ہے؟ سوتا نہیں کیونکہ نوم کمزوری, آدمی تھکتا ہے تو سوتا ہے, نوم نیند جو ہے یہ ضرورت ہے, اور نیند ضرورت اور حاجت ہے, ہے کہ نہیں, جلدی بولیے, ہم سب کی حاجت ہے یا نہیں سونا؟ کیوں بھائی تھک جاتے, باڈی کو ریسٹ چاہیے, تو حاجت ضرورت ہے ہمیں, اللہ محتاج نہیں ہے غنی, اسی لیے اللہ نے کیا کہا قرآن میں, لا تأخذہ سینۃ ولا نوم, سنو اس کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے, کیونکہ یہ دونوں کمزوری کی وجہ سے ہوتے ہیں, کیونکہ سوتا ہے آدمی, آدمی 60 سال زندگی گزارے, 8-8 سال اگر ریگولر نیند اس کی ہو تو 20 ایئرس ایک آدمی سوتا ہے, کتنے سال؟ 20 سال, اور سوتا سونا یہ کمزوری ہے, یہ حاجت ہے, یہ محتاجی ہے, اور ہمارا رب محتاج نہیں ہے بلکہ وہ کیا ہے؟ غنی, شاباش, کیا ہے وہ؟ الغنی, محتاج نہیں ہے کسی چیز, اسی لیے اللہ نے کہا لا تاخذہ, دیکھیں اس پر میں بتاؤں گا, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, حی اور قیوم ہے, آگے کیا کیا ثابت کیا, حیات اور قیومیت, اور آگے دو چیزوں کی نفی کی, اونگ اور نیند, کیونکہ زندگی ایسی ہے اس کی جس میں وہ محتاج نہیں ہے کسی کا, اور قیوم ایسا ہے کہ نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی, یہ سب محتاجی ہے, اور اللہ کی ذات کسی کی محتاج نہیں ہے, ہم سب اس کے محتاج ہیں. اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید, اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو, اور اللہ بے نیاز اور تعریفوں والا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی بڑائی کو, اس کی بلندی کو, اور اس کی صفات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک علاج دوا دیتا ہوں, وہ پڑھ کر وہ دوا لے کر جائیے. بھئی یہ کیفیت جو دماغ میں آتی ہے, شیطان ڈالتا ہے, کیسے ہوگا اللہ کیسے سنتا ہوگا, اللہ کیسے, اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج علماء نے لکھا ہے سلف نے, اللہ اکبر بولنا, ختم, کیا معنی اللہ اکبر, سب سے بڑا ہے, ختم, یہ ہے علاج اس کا, کیفیت دماغ سے ہٹانے کا علاج, کیفیت دماغ سے, سلسلہ جاری ہے, آئیے ان شاء اللہ, جزاک اللہ خیر, کفارۃ المجلس پڑھ لیے, سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.